हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडी इन्फो। तो आज हम बताने वाले हैं मेडी इन्फो में कि कॉप्सिल सिरप के बारे में। कॉप्सिल सिरप को लेने से आपको क्या फ़ायदा हो सकता है और इसको किस तरह से लिया जाता है और कौन से समय पे लिया जाता है और ये आपको कहाँ पर मिलेगी, कौन सी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी और इसकी MRP बेसिक के बारे में। कॉप्सिल को एक्चुअली बनाया गया है सर्दी के लिए और खराश के लिए और काशी के लिए। समझ लीजिए आपका बहुत ही ज़्यादा खांसी हो रहा है या गले में खराश है या आपको बहुत ज़्यादा सर्दी लग चुकी है, ये तीनों में ये बेस्ट आपको काम दिलाएगी। तो आप इसको यूज़ करके देखिए आपको कैसी राहत मिलती है। ये 100% श्योर है कि आपको राहत मिलेगी। ये पूरी नेचुरल की है, ये आप नेचुरल कफ सिरप है, इसमें कोई अल्कोहल नहीं है, इसमें कोई अल्कोहल नहीं है। समझ लीजिए ये सिरप बहुत सारी सिरप होती है, मेडिकल में लेने से आपको क्या होती है कि पीने के बाद आपको नींद लगती है। नींद की वजह से आप कोई घर का काम या ऑफिस में कहीं पर हो तो आप उसको नहीं कर सकते हैं, बहुत सारी नींद जैसी आपको लगी हुई रहती है। तो इसमें वो जो नींद वाली, इसमें कोई कोडिन फॉस्फेट नहीं दी हुई है या कोई भी एलर्जी जैसी कोई चीज़ इसमें नहीं है। तो ये पूरी तरह से आयुर्वेद की बनी हुई है। तो इसमें क्या क्या आयुर्वेद दिया गया हुआ है देखिए, इसमें दिया हुआ है हनी दिया हुआ है, तुलसी दिया हुआ है, हल्दी दिया हुआ है, जिंजर दिया हुआ है और मेलायती दिया हुआ है। ये आपको जो पांचों का काम क्या है ये भी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, लेकिन वीडियो को पूरी अंत तक देखें। अगर वीडियो को आप पूरी अंत तक नहीं देखते हैं तो आप पूरी फुल इन्फॉर्मेशन नहीं जान सकेंगे कॉप्सिल के बारे में। तो वीडियो को पूरी अंत तक देखें। तो हनी का काम होता है आपका जो थ्रोट होता है, ये चीज़ होता है इसको रिलीफ देना और खांसी जो होता है उसको कम करना। आप देखिए तुलसी का काम है, तुलसी का काम है जो आपका जो खांसी होता है उसको अच्छी तरह से ठीक करना। तुलसी का यही काम होता है। बहुत सारे देखते हैं जैसे बहुत जन का खांसी होता है तो आप लोग क्या करते हैं या हम लोग क्या करते हैं कि तुलसी उठा के 3-4 पत्ता चबा लेते हैं, तो इसकी वजह से हम लोग का खांसी जो होता है वो कम जाता है। तो इसका अंदर में भी तुलसी दिया हुआ है, चाहे आपका जो खांसी हो उसको कम करने के लिए। अब जिंजर का काम होता है जो गले में खराश होता है। गले में देखिए यहाँ पर बहुत सारे जब खांसी होता है तो यहाँ पर खराश होने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस बढ़ता है। यहाँ पर खराश होने से जो ये जिंजर दिया हुआ है वो खराश को कम करने के लिए होता है। अब बोलते हैं मेलेती का काम हुआ आपका आपका जो सर्दी है, सर्दी में एग्जैक्टली काम आता है। सर्दी जैसे समझ लीजिए आपका नाक से पानी बह रहा है, बहुत ज़्यादा सर्दी हुआ है, तो इसको लेने से आपका जो सर्दी है वो जाएगा। इसको अगर आप एडल्ट हैं 18 साल के बाद तो आप इसको 10 ml करके दिन में 3 बार लें। 10 ml करके दिन में 3 बार ले सकते हैं। अगर आप 10 से 18 साल के अंदर है तो आप इसको 10 ml करके दिन में 2 बार लें। अगर आपका उम्र 5 से 10 साल के अंदर है तो इसको आप 7.5 ml करके दिन में 2 बार ले सकते हैं। तो कॉप्सिल के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर ना करना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।